शेर और मच्छर की मुठभेड़। किसी घने जंगल में एक मच्छर रहता था। उसे गाने का बड़ा शौक था। गाने से भी अधिक के अपना गाना सुनने का शौक था। उसे अपनी आवाज़ बड़ी मीठी और सुरीली लगती थी। एक दिन मच्छर साहब घास के तिनके पर बैठे भिन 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 कर अपने गाने का मज़ा लूट रहे थे। अचानक बड़ी ज़ोरदार आवाज़ सुनाई दी। जंगल का पत्ता पत्ता थर्रा गया। घास का तिनका तो बुरी तरह हिल गया। मच्छर के कान एकदम बंद हो गए। आवाज़ इतनी ऊंची थी कि गाने की आवाज़ बिल्कुल डूब गई। मच्छर को बड़ा गुस्सा आया। बोला, न जाने कौन इस तरह शोर मचा रहा है। इतनी बढ़िया धुन छेड़ी थी। अब इस शोरगुल में तो गाना और सुनाना दोनों ही मुश्किल हो गए हैं। देखूं तो कौन यह सब कर रहा है। उड़कर गया तो देखा कि शेर राजा दहाड़ रहे हैं। बड़ी ज्यादती है। मच्छर भिनभिनाया, इस जंगल में बड़ा अत्याचार है। शेर राजा इतना हल्ला मचाते हैं, किसी को अपनी आवाज़ तक नहीं सुनाई पड़ती। लगता है कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो मेरे गाने की छुट्टी हो जाएगी। मच्छर सीधा शेर के पास पहुंचा और बड़े आदर से बोला, मेहरबानी करके अपना दहाड़ना बंद कीजिए। देख नहीं रहे हैं कि मैं गाना गा रहा हूँ। आप दहाड़ते हैं तो मुझे अपनी आवाज़ सुनाई नहीं देती। मच्छर की भिन्न भिन्न आहट सुनते ही शेर ने उसे पंजा मारकर हटाने की कोशिश की, लेकिन मच्छर तब तक जमा रहा जब तक शेर ने उसकी पूरी बात नहीं सुनी। पहले तो शेर को बड़ी हैरानी हुई, पर थोड़ी देर बाद उसे गुस्सा आने लगा कि एक छोटा सा मच्छर उसे चुप होने को कह रहा है। वह गुर्राकर बोला, जानते नहीं मैं कौन हूँ? मच्छर ने जवाब दिया, जानता हूँ, लेकिन जंगल का राजा होने का यह मतलब नहीं है कि आप जो मर्जी करें। मैं अपना गाना सुनना चाहता हूँ। ज़रा मेरा भी ख्याल कीजिए और दहाड़ना बंद कीजिए। शेर आग बबूला हो गया। दहाड़ कर बोला, तुम्हारी यह हिम्मत? यह मेरा जंगल है, यहाँ मेरा ही हुक्म चलेगा। और वह फिर से पूरा दम लगाकर दहाड़ने लगा। सारा जंगल हिल गया। चिड़िया फड़फड़ाकर दूर उड़ गई। सब जानवर दुबक कर अपनी अपनी जगह बैठ गए, लेकिन मच्छर टस से मस नहीं हुआ। वह फिर से शेर के कान के पास जाकर बिन बिनाकर बोला, यह सिर्फ आपका जंगल नहीं है, यह हम सबका है। दहाड़ना बंद करें, मुझे अपना गाना सुनना है। शेर ने पैर पटक कर कहा, मैं जंगल का राजा हूँ, जो मैं चाहूँगा वही होगा। जानते हो, मेरी एक आवाज़ सुनकर सब थर थर काँपने लगते हैं। कोई भी मेरे सामने मुंह नहीं खोलता। कांपने वाले कांपते रहें। मच्छर ने जवाब दिया, जंगल के राजा हैं तो रहें, मैं नहीं डरता। मेरा क्या बिगाड़ लेंगे आप? बल्कि मैं आपका दहाड़ना बंद कर दूंगा। तुम मेरा दहाड़ना बंद करोगे? शेर बिल्कुल आपे से बाहर हो गया। आज तक किसी ने उसका सामना करने की हिम्मत नहीं की थी। वह गुस्से में ही बोला, अच्छा ज़रा करके तो दिखाओ। ठीक है, मच्छर बोला, अभी चुप करता हूँ। इससे पहले कि शेर कुछ बोल पाता, वह सीधे उसकी नाक के अंदर घुस गया। अब क्या था, शेर की नाक में बड़ी तेज गुदगुदी होने लगी। उसने अपना सिर हिलाया, ज़ोर ज़ोर से सांसें भीतर बाहर करने लगा। कसकर
इधर उधर सिर पटका, लेकिन मच्छर वहीं का वहीं टिका रहा। आछू आछू आछू। शेर को छींक पर छींक आने लगी। छींकते छींकते उसका बुरा हाल हो गया, लेकिन मच्छर को नहीं निकाल पाया। शेर ने अपनी नाक पर गुस्सा मारा, हवा में छलांग लगाई, जमीन पर लोटपोट हुआ, लेकिन मच्छर अपनी जगह पर जमा रहा। अब शेर की सांस बुरी तरह फूल गई, नाक सूज गई, आंखों से पानी बहने लगा। आखिर में हाँफते हुए बोला, अच्छा भाई, माफ़ करो, तुम्हें जितना गाना है गाओ, मैं नहीं दहाड़ूंगा, और जब भी दहाड़ूंगा तुमसे पूछ कर दहाड़ूंगा। मच्छर बोला, पहले यह बताओ किसका जंगल है? तुम्हारा जंगल है, सिर्फ तुम्हारा। शेर हार कर बोला। मच्छर फुर से उड़कर उसकी नाक से बाहर निकल आया और बोला, यह हम सबका जंगल है, याद रखना। दुम दबाकर शेर वहाँ से चला गया। मच्छर फिर खुशी से भिन भिन करने लगा। दोस्तों, यह कहानी अगर आपको पसंद आई हो तो आपसे अनुरोध है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और शेयर करना न भूलें। इस तरह की बहुत सी मनोरंजक कहानियाँ हमने अपने चैनल पर डाली हुई हैं, आप विजिट करें, आपका बहुत मनोरंजन होगा। इसके साथ धन्यवाद।